stress strain relationship we were doing. Stress this side and strain this side. मिल गया चलो. सो पी व्हाट इज पी पॉइंट, व्हाट इज पी पॉइंट कॉल्ड, थोड़ा सा इधर सीधे और वो आम उठाओ, आम उठाओ वहां से, आप इधर आ जाओ सेकंड में. नहीं कोई बात नहीं, आप यहां आ जाओ, सिट हियर, सिट हियर. And after that, what is A point called? Elastic limit. After that, what is OO dash called? This is called permanent set. ये कर रहे थे हम. तो what is permanent set? Permanent strain बताया था ना? अब एक जना सुना दो अच्छे से. No. Bad. So after the elastic range is over, then what happens? We remove the deforming forces and the object regains the configuration. Yeah, it comes back along a different path. Earlier it was coming along APO path. Now it is coming back along BO dash path. So this permanent strain after the elastic range is over on removal of deforming forces, that permanent strain produced in the body is called permanent set. ठीक है? तो ये permanent deformation produced in the object, in the wire. After that we keep on increasing the stress, but now for small increase in stress, large strain will be produced. देखो अब stress almost आपका horizontal हो गया. थोड़ा सा भी आप स्ट्रेस अगर अप्लाई करोगे बियॉन्ड इलास्टिक रेंज तो इसका इफेक्ट बहुत लार्ज होगा, राइट? एंड फॉर स्मॉल स्ट्रेस लार्ज स्ट्रेन विल बी प्रोड्यूस. एक तो ये पॉइंट है. अब एक ऐसा पॉइंट आएगा जहां पे वायर विल स्टार्ट यील्डिंग, इट्स थिनिंग विल स्टार्ट एज आई टोल्ड यू, नेक्स एंड कंस्ट्रक्शंस विल डेवलप एंड इट विल यील्ड लाइक, इट विल बिहेव लाइक अ विस्कस फ्लूइड. तो विस्कस फ्लूइड की तरह ये एक्ट करेगी. ठीक है, तो इस पॉइंट को, सी पॉइंट को एट विच दिस हैपेंस इज कॉल्ड यील्ड पॉइंट, यील्ड पॉइंट. लिखिए अब यील्ड पॉइंट क्या होता है. यील्ड पॉइंट लिखो, इट्स अ पॉइंट वेयर फॉर स्मॉल स्ट्रेस a large strain is produced, for small stress a large strain is produced the wire is said to be yielding like a viscous fluid. It is the point at which stress, for small stress large strain is produced. And the wire is said to be yielding like a viscous fluid. Thinning of the wire starts. And necks and constrictions develop. Necks and constrictions develop. Necks and constrictions develop. Wire is said to be yielding like a viscous fluid. Yield से yielding. Like a viscous fluid. Behaving भी लिख सकते हो. Like a viscous fluid.
necks and constrictions develop, thinning of the wire starts. इतना कुछ हो जाता है. इस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं? Yield point. After that, एक final jerk. मतलब stress corresponding to this point, D point. इस D point को नहीं हम बोलते, इसके corresponding जो stress है उसको हम name देते हैं. That is called breaking stress. The stress corresponding to, मतलब ये जो stress है, ये OE portion की बात कर रही है. Yes? बोलो. मतलब कि ये D point का कोई name नहीं है. The stress corresponding to D point, मतलब ये OE, that is called breaking stress. तो next point लिखिए. Definition है breaking stress. It is also called ultimate or tensile stress. It is also called ultimate stress or tensile stress. So, aap likhoge the stress corresponding to D point, that is called breaking stress. And hota kya hai? This is the maximum stress a wire can tolerate before breaking. ब्रेक होने वाली है अब वायर, बस तो उससे पहले जो मैक्सिमम स्ट्रेस है जो जिसने टॉलरेट किया उसके बाद बस ये ब्रेक हो जाएगी, उसको आप बोलोगे ब्रेकिंग स्ट्रेस. ठीक है, तो लिखिए इसके डेफिनेशन ब्रेकिंग स्ट्रेस की. इट इज द मैक्सिमम स्ट्रेस दैट द वायर कैन टॉलरेट, मैक्सिमम स्ट्रेस दैट द वायर कैन टॉलरेट बिफोर ब्रेकिंग, क्योंकि इसके आगे और स्ट्रेस ये बियर नहीं कर पाएगी. मैक्सिमम स्ट्रेस अ वायर कैन टॉलरेट बिफोर ब्रेकिंग, बिफोर ब्रेकिंग. बस इसके बाद क्या होगा? ब्रेकिंग पॉइंट आ जाएगा, फ्रैक्चर पॉइंट. सो एफ इज फ्रैक्चर पॉइंट. अब यहां पे वायर विल ब्रेक, टूट जाएगी. फ्रैक्चर पॉइंट और ब्रेकिंग पॉइंट. ठीक है, फाइनल जर्क दिया आपने, उसके बाद बस वायर टूट गई. ठीक है, क्लियर है स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप ये पूरा ग्राफ. ऑन द बेसिस ऑफ दिस ग्राफ वन एप्लीकेशन इज देयर, वी कैन डिस्टिंग्विश बिटवीन ब्रिटल एंड डक्टाइल मटेरियल. ऑन द बेसिस ऑफ दिस ग्राफ वी कैन डिस्टिंग्विश बिटवीन ब्रिटल एंड डक्टाइल मटेरियल. ब्रिटल मटेरियल्स क्या होंगे? जैसे ही इलास्टिक रेंज ओवर होगी दे विल ब्रेक, दे विल ब्रेक हियर. ये इनका फ्रैक्चर पॉइंट हो जाएगा एज सून एज इलास्टिक रेंज इज ओवर. मतलब जो बिल्कुल भी इलास्टिक भी नहीं होते मटेरियल्स, जो ब्रिटल होते हैं, उनकी भी कुछ ना कुछ इलास्टिक रेंज तो होती है, सबकी एक लिमिट होती है. बट जैसे इलास्टिक रेंज ओवर हुई उसके बाद वो टूट गए, वो बिल्कुल भी आगे लार्ज स्ट्रेन उनमें प्रोड्यूस नहीं होगा. सो दिस इज ब्रिटल मटीरियल. एंड फॉर डक्टाइल दे हैव अ लॉन्ग, यू कैन से, जो काफी देर के बाद टूटे, बिकॉज दे कैन बी स्ट्रेच्ड टू लॉन्ग वायर्स, इनटू लॉन्ग वायर्स, डक्टाइल मटेरियल्स. तो जिनकी प्लास्टिक रेंज लॉन्ग है उसको आप बोलोगे डक्टाइल मटेरियल्स. देन वी हैव टू थ्री टर्म्स रिलेटेड टू इलास्टिसिटी, डायरेक्टली कवर्ड नहीं है बट हम कर लेते हैं उसको. इलास्टिक फटीग एंड इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट, दो टर्म्स हैं. इलास्टिक फटीग, लाइक आई गेव यू एग्जांपल यस्टरडे, किसका एग्जांपल दिया था? इलास्टिक फटीग में, नहीं, रबर तो ठीक है, होता क्या है इसमें?
हाँ, तो बार बार जब हम उसको स्ट्रेस अप्लाई करेंगे एक ऑब्जेक्ट को, तो धीरे धीरे उसकी इलास्टिसिटी कम होती जाएगी. ठीक ठीक है. इट विल गेट टायर्ड ऑफ इलास्टिसिटी, इट विल लूज सम ऑफ द इलास्टिक स्ट्रेंथ ऑन अकाउंट ऑफ रिपीटेड एप्लीकेशंस ऑफ स्ट्रेन. ठीक है, स्ट्रेस. सो दैट इज कॉल्ड इलास्टिक फैटिग. तो लिखिए इलास्टिक फैटिग क्या है. इट इज द लॉस इन इलास्टिक स्ट्रेंथ, लॉस इन इलास्टिक स्ट्रेंथ ऑफ एन ऑब्जेक्ट व्हेन व्हेन इट इज सब्जेक्टेड टू रिपीटेड स्ट्रेन्स. व्हेन इट इज सब्जेक्टेड टू रिपीटेड स्ट्रेन्स. तो एग्जाम्पल लिख लो. फॉर एग्जाम्पल, अ ब्रिज इज डिक्लेयर्ड अनसेफ आफ्टर लॉन्ग यूज. अ ब्रिज इज डिक्लेयर्ड अनसेफ आफ्टर लॉन्ग यूज. फॉर एग्जाम्पल, अ ब्रिज इज डिक्लेयर्ड अनसेफ आफ्टर लॉन्ग यूज. ठीक है, वही एग्जाम्पल आप यही लिख लो कि वी हैव टू डिस्क ए एंड बी. ठीक है, तो वी विल सब्जेक्ट डिस्क ए टू रिपीटेड स्ट्रेन्स फॉर 2 days एंड वी डोंट अप्लाई एनी स्ट्रेस ऑन बी डिस्क. सपोज आफ्टर 2 days वी अलाउ बोथ द डिस्क टू रोटेट. What will happen? A will show some fatigueness. It will show some tiredness, as if it has lost some elastic strength. But B will be having fresh, you can say, oscillation. ठीक है? तो ये fatigued behavior show करेगी because it was subjected to repeated strains, and this will show fresh oscillation because it is not tired at all. तो आप ये दो disc का example दे सकते हो. ठीक है, वो हमने रखा हुआ है वहां पे सेटअप, तो कल देखते हैं उस पर क्या कोई इफेक्ट होता है. ठीक है, देन नेक्स्ट टर्म इज इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट. इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट. अब मैंने आपको बताया था कि फॉर एग्जाम्पल हमने ग्लास को सुपर कूल कर दिया, मतलब मेल्ट कर दिया, तो इट विल टेक आवर्स टू कम बैक टू ओरिजिनल कॉन्फिगरेशन. बहुत टाइम लगेगा इसको कूल होने में. ठीक है, मतलब कि कोई सब्सटेंस है, डिपेंड्स अपॉन डिफरेंट सब्सटेंसेज, देयर इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ सब्सटेंसेज, कि जब हम उनपे डिफॉर्मिंग फोर्सेज अप्लाई करते हैं देन सब्सिक्वेंटली रिमूव कर देते हैं, देन सम ऑब्जेक्ट्स दे इंस्टेंटली कम बैक to the original configuration, but some take a lot of time to come back to the original configuration. So this time delay in regaining original configuration, that is called elastic after effect. So iska matlab glass ka after effect bahut large hai aur rubber ka elastic after effect bahut hi small hai. Theek hai, rubber to ekdam almost instantly apni configuration pe aa jata hai dobara se. Theek hai, so this time delay, that is called elastic after effect. तो वो कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है, depends upon material to material. तो लिखिए elastic after effect की definition. तो लिखिए the time delay in regaining, the time delay in regaining original configuration. The time delay in regaining original configuration after the removal of deforming forces. After the removal of deforming forces is called elastic after effect. The time delay in regaining original configuration after the removal of deforming forces, that is called elastic after effect. And likhiye. For example, for rubber, elastic after effect is very small, but for glass, it's very large. Do example likh do.
contrasting. For rubber, elastic after effect is quite small, but for glass, it's very large. ठीक है, नाउ नेक्स्ट कंसेप्चुअल क्वेश्चन राइट डाउन. शो दैट स्टील इज मोर इलास्टिक देन रबर. शो दैट स्टील इज मोर इलास्टिक देन रबर. तो लेट अस टेक स्टील ऑन वन हैंड एंड रबर ऑन द अदर हैंड. ठीक है, लेंथ और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हम सेम ले रहे हैं, तभी कंपैरिजन हो सकता है. व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ यंग्स मॉडुलस? आशुतोष, फॉर्मूला ऑफ यंग्स मॉडुलस बताइए. एक मिनट कॉपी बंद करके, कोई नहीं अभी बता दो फॉर्मूला आगे. वो पढ़ा नहीं ना गया. What is this way of sitting? हाँ बोलो. हाँ एफ एल ओवर ए डेल्टा एल हो गया ना, तो ये हो गया एफ एल ओवर ए डेल्टा एल. हाँ जी, तो अब आपका लोड अप्लाइड सेम होगा ऑब्वियसली, तभी हम कंपेयर कर रहे हैं. लेंथ भी सेम है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी सेम है. ठीक है, तो जिसका यंग्स मॉडुलस ग्रेटर होगा दैट विल डिसाइड कि कौन बेटर इलास्टिक सब्सटेंस है. ठीक है, उसकी इलास्टिसिटी ग्रेटर होगा. तो लेट अस राइट दिस फॉर स्टील. फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सटेंशन डिफरेंट है, वी नो कि स्टील उतना एक्सटेंड नहीं होता, स्ट्रेच नहीं होता जितना कि रबर होता. रबर और स्टील वायर लें तो रबर वायर तो बहुत एक्सटेंड हो जाती है, स्टील नहीं होती, तो दैट वी नो. सो एक्सटेंशन इन स्टील वायर इज डेल्टा एल एस, एंड फॉर रबर वी कैन राइट डिवाइडिंग. बाकी सब कुछ कैंसल आउट हो जाएगा, राइट? नाउ बिकॉज extension in rubber is greater than that of steel wire, ye isse greater hai to ye isse greater ho jayega. Therefore Young's modulus of steel must be greater than that for rubber, so this proves that steel is more elastic than rubber because it's having higher Young's modulus. Young's modulus for steel is about 2 into 10 raised by 10 newton per meter square. Is that okay? Clear hai ye? Now, what is the effect on elasticity of solids on heating? Next, kya effect hoga elasticity pe agar hum heat kar dein ek material ko? Dekho, heat karne se jo coiled structures hain, springs hain, unki elastic, matlab jo stretching power hai, kam hogi ki zyada hogi? Kam ho jayegi. So elasticity will reduce. Elasticity of a solid decreases on heating. Elasticity of a solid decreases on heating because it will affect their coiled structure. Heating will affect their coiled structure. एक spring है suppose हमारे पास, तो हम उसको heat कर दें तो उसकी elasticity कम ही हो जाएगी. For example, you had time period of simple pendulum T is equal to 2 pi root L by G. Same way, if a mass is attached to an oscillating spring, its time period is given by, note kar lo, time period of mass
attached to an oscillating spring is given by T is equal to 2 pi root m by k. Where you know what is k? Spring constant. K is spring constant here m. और इसको बेसिकली हम कैसे कह देते हैं, T is 2 pi under the root inertia factor over spring factor. इसको ऐसे बोल देते हैं. टू पाई अंडर द रूट इनर्शिया फैक्टर ओवर स्प्रिंग फैक्टर. ये बेसिक फॉर्मूला. तो इसके बेसिस पे भी हमारे कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं. फॉर एग्जांपल, अ स्प्रिंग वॉच, अ वॉच विद द वाउंड स्प्रिंग फॉल्स फ्रीली फ्रॉम द टॉप ऑफ अ हिल. विल इट गिव करेक्ट टाइम आफ्टर इट रीचेस द ग्राउंड. एक वॉच गिर जाती है हिल से, तो उसमें सिस्टम वही स्प्रिंग, वाउंड स्प्रिंग का सिस्टम है, तो क्या ये करेक्ट टाइम देगी आफ्टर दैट? नहीं देगी. हाँ, आई एक्सपेक्टेड दीज काइंड ऑफ आंसर्स कि टूट जाएगी, वो मिलेगी नहीं. हाँ, ये तो एक्सपेक्टेड है, पर सपोज कर लो ये ऑप्शन में है ही नहीं है, फिर क्या करोगे? एज्यूम कर लो कि सही सलामत वो पहुंच गई है बॉटम पे. अब बताओ, विल इट गिव करेक्ट टाइम ड्यूरिंग फ्री फॉल? चलो ये बताओ, विल इट गिव करेक्ट टाइम ड्यूरिंग फ्री फॉल? नो, स्लो हो जाएगी, फास्ट हो जाएगी, क्या हो जाएगा? व्हाट डू यू से? नहीं, इट विल गिव करेक्ट टाइम ड्यूरिंग फ्री फॉल बिकॉज यू सी टाइम पीरियड इज इंडिपेंडेंट ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी. ग्रेविटी इन्वॉल्व ही नहीं है यहाँ पे. तो जब ड्यूरिंग फ्री फॉल, तो इनमें से दोनों में से कुछ भी चेंज नहीं होने वाला, ना तो मास चेंज होगा ना के फैक्टर चेंज होगा. So that's why yes, the watch will give correct time during free fall. तो ये conceptual question है, लिख लीजिए. तो उसमें ये आएगा, लिखो a spring wound watch, a spring driven या spring wound watch falls from the top of a mountain. Will it give correct time ड्यूरिंग फ्री फॉल? विल इट गिव करेक्ट टाइम ड्यूरिंग फ्री फॉल? तो आंसर इज येस, इट विल गिव करेक्ट टाइम ड्यूरिंग फ्री फॉल बिकॉज टाइम पीरियड ऑफ दिस स्प्रिंग इन साइड द वॉच इज इंडिपेंडेंट ऑफ जी, स्मॉल जी. इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ ग्रेविटी. इवन यू कैन राइट दैट इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ ग्रेविटी. ठीक है, तो वो ग्रेविटी पे डिपेंड ही नहीं करता. चलिए, तो इलास्टिसिटी का मेन जो है वो हमने कर लिया है, जो भी मेन टॉपिक्स हैं, इवन उससे ज्यादा ही कर लिए जो यहाँ पे मेंशन है. सो आफ्टर दैट वील बी स्टार्टिंग विद नेक्स्ट पोर्शन फ्लूइड्स का, फर्स्ट चैप्टर प्रेशर. सो लेट अस स्टार्ट विद प्रेशर. मेरे को याद करा देना फिर डाल दूंगी. प्रेशर, तो सबसे पहले तो सॉलिड प्रेशर, इफ वी टॉक अबाउट सॉलिड प्रेशर, नाइन्थ में आपने किया हुआ है बिगिनिंग. ये प्रेशर इज फोर्स अपॉन एरिया, एंड व्हाट इज दिस फोर्स कॉल्ड? थ्रस्ट. लिक्विड्स के, फ्लूइड्स के केस में फोर्स को हम थ्रस्ट कहते हैं.
ठीक है, चलो पहले हम सॉलिड प्रेशर की बात करें, देन वील कम टू हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर. तो प्रेशर इज फोर्स अपॉन एरिया. सो मेनी एप्लीकेशंस यू डिड ऑफ दिस कॉन्सेप्ट, लाइक स्कूल बैग्स हैव वाइड स्ट्रैप्स, इट इज डिफिकल्ट टू वॉक विद हाई हील्ड शूज, इट इज इजियर टू कट एन एप्पल विद अ शार्प नाइफ देन विद अ ब्लंट नाइफ. इन सभी में यही होगा कि एरिया कम है तो प्रेशर ज्यादा है, वाइस वर्सा. फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास शार्प नाइफ है तो टिप एरिया ऑफ द टिप इज स्मॉल, सो लार्ज प्रेशर विल बी एक्सर्टेड ऑन द एप्पल एंड इट विल बी कट इजिली इफेक्टिवली. जल्दी कटता है वो कैसे? वही तो कह रहे हैं कि ब्लंट नाइफ से जल्दी नहीं कटेगा, शार्प नाइफ से इजिली कट ले. यही तो क्वेश्चन है. नहीं, आपको आपने काट के देखा ही होगा ये तो, है ना? तो मम्मा से नहीं, खुद कटवा काट के देखना इसको, है ना? तो जो शार्प नाइफ है उससे तो ऑब्वियसली कोई भी चीज इजिली कट हो जाएगी, ब्लंट नाइफ से इजिली कट नहीं होगी. ये तो अंडरस्टूड है. तो यहाँ पे यही वाला कॉन्सेप्ट, हाँ तो ज्यादा ही माने, हाँ ज्यादा प्रेशर से ही तो इजिली कटेगा. तो फॉर द सेम फोर्स, दो नाइफ लीजिए, एक शार्प और एक ब्लंट, फॉर द सेम फोर्स अप्लाइड बाय यू, ठीक है, कौन सा इजिली कट होगा? जो शार्प नाइफ से कट, ठीक है. देन और कौन से थे? वाइड टॉल बिल्डिंग्स है, वाइड फाउंडेशंस, वाइड बेस होता है. हाँ, हील्स वाला बोल दिया मैंने. टॉल बिल्डिंग्स है, वाइड फाउंडेशंस, और कैमल है ब्रॉड फीट. Camel have broad feet. Wooden sleepers are laid below the railway tracks. Wooden sleepers are laid below the railway tracks so that the pressure of train is equally distributed on the rails and the rails are not damaged. Hammering a nail into the wall. Then syringes. Syringe से जब हम injection vaccination के लिए syringe जो है उसकी बहुत ही sharp tip होती है. तो large pressure exert करने के लिए जब आप वैक्सीनेशन करवाते हो, व्हाई डू यू पुट थंब ओवर इट, ओवर दैट एरिया, उससे आप प्रेशर अप्लाई करते हो, ठीक है. तो हाँ जी, हाँ तो व्हाट इज द फिजिक्स बिहाइंड, वही ना, यही फिजिक्स है उसके बिहाइंड. तो थोड़ा थोड़ा हिंट लिख लो एग्जांपल्स का. हिंट लिख लीजिए, स्कूल बैग्स हैव वाइड स्ट्रैप्स, ऑल बेस्ड ऑन द सेम फॉर्मूला. स्कूल बैग्स हैव वाइड स्ट्रैप्स, easy to cut an apple with a sharp knife. Difficult to walk with high heel shoes, sandals. Tall buildings have wide bases. उसको high heel ही बोलते हैं, tall heel थोड़ी बोलते हैं. हाँ बताओ, चलो बताओ. अलमीरा का क्या, अलमीरा का क्या एग्जांपल? वो तो पूरी की पूरी ऊपर से नीचे तक वाइड है. देखो, जो टॉल बिल्डिंग है उसमें तो है कि टॉल बिल्डिंग स्ट्रक्चर जो है, अगर उसका बेस आप ऐसे रखोगे, बिल्डिंग ऐसे टेपर करोगे, तो गिरने के चांस है, स्टेबल नहीं रहेगा. ये तो पूरी यूनिफॉर्म है ऊपर से नीचे, इसको थोड़ी ना डिस्कस करिए, गिरने के चांस थोड़ी है इसको. जो टॉल बिल्डिंग जितनी टॉल है उसका बेस वाइड होना चाहिए. चौक का क्या, चौक से क्या करना है? अगर मोटा होता तो भी मैं लिख ही लेती इसे. खराब कैसे होता? मतलब सिरिंज जितना, मतलब सिरिंज जितना पतला होता है चौक. चलो गुड, कल आप ऐसे करना, यू राइट एज मेनी एग्जांपल यू कैन दैट आर नॉट गिवन इन बुक्स लाइक दिस, बट वैलिड एग्जांपल, बट वैलिड एग्जांपल होने चाहिए. नेक्स्ट लिखो, वुडन ट्रैक्स आर लेड बिलो द रेलवे ट्रैक्स. वुडन स्लीपर्स आर लेड बिलो द रेलवे ट्रैक्स. कैमल हैव ब्रॉड फीट एटसेट्रा, ठीक है.